अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हमारी आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि इन्फिनिक्स के मोबाइल का चार्जिंग जैक कैसे चेंज करते हैं। ये देखा, सबसे पहले हमने इसे खोल लेना है और उसके बाद इसके नीचे वाली जो किट है सिर्फ हमने उसी को खोलना है और उसी के अंदर हमारा काम है। बाकी मोबाइल को हमने नहीं छेड़ना। देखिए, इस तरीके से हमने इसके सारे पेज खोल लेने हैं। पहले ये जो इसके सिल्वर का कवर है, इसके जो नीचे 4 पेज होते हैं वो भी खोल लेने हैं। पेज हमारे खुल गए हैं सब। और हमने इसकी जो नीचे वाला कवर है उसको हमने एहतियात से उतार लेना है। देखें, इस तरीके से हमने एहतियात से इसको उतार लेना है। कवर उतर गया है। अब हमने इसके नीचे वाली जो किट है वो उतारनी है एहतियात से। इसमें एलसीडी का इसमें वो हमारे स्ट्रिप लगी होती है, एक जो बोर्ड में से आ रही होती है, उसको उतार लेना है। और जो सिग्नल वाली एक तार होती है वो भी मैंने उतारनी है। इसमें चूँकि सिग्नल वाली तार की जंपरिंग हुई हुई है, जंपर के ज़रिए आ रही है, वो हमने कावी के ज़रिए उसको अलग कर लेना है। देखें, इस तरीके से हमने इस तार को कावे के ज़रिए अलग कर लेना है। बाद में आपको लगा के भी दिखाएंगे कि इसको कैसे लगाएंगे हम। ठीक है, अब आते हैं हम इसके जैक की तरफ। इसका जैक आपको क्लोजअप में दिखाएंगे चेंज करना। देखें, ये इसका जैक है जो कि काफ़ी रफ़ हो चुका है और पुराना होने की वजह से काम सही नहीं कर रहा था ये। दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी अपडेट्स मिलती रहें। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसको हम हीट गन के ज़रिए उतारेंगे। हमने हीट गन की जो नोज़ल है उसको हमने थोड़ा सा फासले पर रखना है और हीट को हमने दरमियानी मिकदार में रखना है। इसको हम हीट देते रहेंगे जब तक ये इसका सोल्डर मेल्ट नहीं हो जाता। और जैसे ही इसका सोल्डर मेल्ट होगा हम इसको चिमटे के ज़रिए आसानी से उठा लेंगे। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको हीट देनी है। जो साइडों वाले इसके 4 पॉइंट होते हैं, राइट और लेफ़्ट दोनों साइड में 2-2 पॉइंट हैं, उनको हमने बारी बारी हीट देनी है, जिसके ज़रिए हमारा जैक जो है वो इस किट से अलग हो जाएगा। ये देखें, इस तरीके से जैक हमारा मेल्ट हो गया है। ये देखें, ये अब उतर गया है। ठीक है, अब दूसरा स्टेप ये है कि हमने इसकी सफाई करनी है अच्छी तरह। हमने एक ब्रश में थोड़ा सा CTC या पेट्रोल लगाना है और उसके ज़रिए हमने इसकी सफाई करनी है अच्छी तरह। इसकी अच्छी तरह हमने सफाई कर लेनी है। इस तरीके से देखें ब्रश के ज़रिए, ताकि पॉइंट के दरमियान में अगर कोई कार्बन वगैरह हो तो वो साफ़ हो जाए। लेकिन सफाई हमने इसकी कर ली है। अब दूसरा स्टेप ये है कि हमने इसमें नया जैक लगाना है। वो कैसे लगाना है वो भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये हमारे पास नया जैक है। इस जैक को हमने पहले सोल्ड कर लेना है, इसके पॉइंटों को। वो भी आपको दिखाते हैं कि इसके पॉइंटों को कैसे सोल्ड करना है। जैक हमारा सेम है, इसके ऊपर रख के देख लेते हैं हम फिट आ रहा है या नहीं।
अब हमने इसको सोल्ड करना है। इसको उल्टा कर लेते हैं पहले, जैक को उल्टा करके हम इसको यहाँ रख लेते हैं। और हमने काबी और सोल्डर की मदद से इसको सोल्ड करना है। ज़्यादा भी सोल्डर का इस्तेमाल नहीं करना हमने। इसके जो पॉइंट हैं जैक के, उन्हीं को हमने सोल्ड करना है बस। आप देख रहे हैं इसके नीचे 5 पॉइंट हैं, ये वाले 5 पॉइंट, इनको हमने अच्छी तरह सोल्ड कर लेना है। हमने सोल्डर ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना, ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो हमारे पॉइंट जो हैं वो आपस में जुड़ जाएंगे। देखें जैसे ये जुड़ गए हैं, इनको हमने काबी की मदद से अलग कर लेना है, अलग कर लेना है। ये देखें इस तरह से जैक हमारा सोल्ड हो गया है। अच्छी तरह हमने देख लेना कोई पॉइंट रह तो नहीं गया, क्योंकि ये सोल्ड करना बहुत अहम है। इसी के ज़रिए हमारे पॉइंट लग जाते हैं, मोबाइल के साथ अटैच होंगे हमारे पॉइंट। और अगर हमने कोई पॉइंट सोल्ड नहीं किया होगा तो वो सही तरह मोबाइल से कनेक्ट नहीं हो पाएगा। ठीक है दोस्तों, जैक हमारा अच्छे से सोल्ड हो गया है। अब क्या करना है, हमने इसको उठाना है और इसको कीट के ऊपर ऐसे रख देना है। अब हमने इसके चारों जो पॉइंट हैं, साइडों वाले 2-2 पॉइंट, उनको हमने बारी बारी सोल्ड करना है। इनको पहले थोड़ा थोड़ा सोल्डर लगा लेते हैं इस तरीके से। इनको बारी बारी हमने सोल्डर लगा लेना है थोड़ा थोड़ा पहले। फिर उसके बाद जब हम काबी के ज़रिए इन दोनों चारों पॉइंटों को बारी बारी गर्म करेंगे तो ये जो जैक है हमारा, ये अपनी जगह पर बैठ जाएगा। ये देखें इस तरीके पे आप देख रहे हैं कितनी आसानी और कितने ही अच्छे तरीके से ये जैक अपनी जगह पर बैठ रहा है। ये देखें जैक बिठाते वक्त हमने ये ख्याल करना है, जो पीछे 5 पॉइंट हैं वो अपने पॉइंटों के ऊपर ही रहें, वो आगे पीछे ना हों। अगर वो आगे पीछे होंगे तो हमें बाद में दुश्वारी पेश आएगी और जैक हमारा मजबूती से लगेगा भी नहीं। देखिए पॉइंट बिल्कुल अपनी सेम जगह पर हैं, साइड वाले पॉइंट हमारे लग गए हैं ठीक। अब बारी आती है पीछे वाले पॉइंटों की, जिनको हमने एहतियात से काबी के ज़रिए बारी बारी उनको भी सोल्ड कर लेना है। ये काम हमने ख़ास एहतियात से करना है। इसके अंदर हमने हीट गन का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया क्योंकि ये पतली ज़रा कमज़ोर है। ये जो हमारी किट है ये कमज़ोर होती है काफ़ी, और इसके साथ माइक और हेडफोन के पॉइंट्स होते हैं जो कि ख़राब होने का ख़तरा होता है। अगर हम हीट गन का इस्तेमाल करेंगे तो वो पॉइंट ख़राब होने का ख़तरा है। ये देखिए हमने पीछे वाले पॉइंट भी इसके बारी बारी सोल्ड कर लेने हैं पांचों। ये देखिए इस तरीके से हमने इनको काबी के ज़रिए बारी बारी सोल्ड कर लेना है। ये 2 पॉइंट हमारे जुड़ गए हैं। हम अपना काबी साफ़ करके इनको भी अलग कर लेंगे। ये देखें इस तरीके से हमने काबे से इनको हल्का साफ़ करेंगे तो ये अलग हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, जैक के पॉइंट सारे लग गए हैं, जैक भी हमारा सही लग गया है। अब बारी आती है इसको बिठाने की, इसको फिट करने की। देखिए इस तरीके से हमने इसको बोर्ड में रख देना है, और जो इसके सिग्नल वाली तार जो कि हमने पहले उतारी थी वो आपको लगा कर दिखाएंगे कहाँ लगानी है। ये देखिए ये जंपर हमारा आया हुआ है बोर्ड में से, इसको हमने वैसे ही लगा देना जैसे उतारा था। देखिए ये सिग्नल वाला जो ये पॉइंट है वो ये पॉइंट है हमारा, यहाँ लगेगी ये तार। इस तरीके से हमने इसको तार को यहाँ लगा देना है। इससे हमारे सिग्नल जो हैं वो बिल्कुल ठीक आएंगे और हम कस्टमर की इस बात से बच सकेंगे कि आपको तो एक चीज़ करने का कहा था और आपने दूसरी भी ख़राब कर दी है।
ठीक है। यहाँ पे स्पीकर के भी पॉइंट होते हैं, उनका भी हमने ख़ास ख्याल रखना है कि वो सही तरीके से लगें। और वाइब्रेटर मोटर होती है इस जगह पर, और एंटीना होता है और माइक होता है। अब हमने इसकी जो केसिंग ऊपर से उतारी थी उसको हमने वैसे ही लगा देना जैसा कि हमने इसको उतारा था। ये देखिए, इसके नीचे हमने फंसा देना है इसको ऊपर से, और इसको हमने फिट कर देना है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।